एक बार की बात है, एक बड़ा सा रेगिस्तान था जहाँ न पानी था न हरियाली। एक हरा भरा तोता अपने बच्चों के साथ वहाँ रहता था। गर्मी बहुत थी और बच्चे प्यासी और उदास रहते थे। एक दिन तोते ने एक टूटे मटके का टुकड़ा देखा। उसमें थोड़ा सा पानी जमा था। उसी पल उसके मन में एक ख्याल आया। उसने वहाँ एक छोटा बीज बोया और मटके से रोज थोड़ा थोड़ा पानी लाकर उस बीज को सींचने लगा। दिन बीते। महीनों की मेहनत के बाद वहाँ उग आया एक अद्भुत पेड़। वो था बर्फ का पेड़, जिस पर लगे थे ठंडे ठंडे फलों जैसे बर्फ के गोले और मीठे जूस। बच्चे खुश हो गए। वे उस पेड़ के नीचे खेलते, नाचते और ठंडे फल खाते। अब वो सूखा रेगिस्तान भी खिल उठा था, क्योंकि एक छोटे से तोते ने हार नहीं मानी। फिर भी किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं